अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त साजिद अली और मैं आपको खुशामदीद करता हूं मेरे चैनल यूनिक टिप्स एंड ट्रिक्स पे। और हम आज करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग। टेक्नो का मोबाइल है WX4 Pro। यकीनन ये मोबाइल आपको पसंद आएगा। चलें अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। चलें सबसे पहले हम इसको काट कर मोबाइल को बाहर निकाल लेते हैं। ये देखें, अब मोबाइल हम बाहर निकालते हैं, ये इसको निकालते हैं और ये देखें मोबाइल बाहर को साइड पे रखते हैं। और सबसे पहले हम इसके ये फॉर्म देखते हैं किस चीज़ के हैं। और ये देखें ये सेलर सेंटर की तरफ वालों से। और ये दूसरा रीज़न, अगर आपने इसे वापस करना है तो आप अपने रीजंस, कमेंट और आइटम नंबर वगैरह इसका लिख के भेज सकते हैं। इसको साइड पे रखते हैं और मोबाइल को हम पहले पकड़ते हैं। चलें मोबाइल को पहले हम बाहर निकालेंगे, इसलिए मैं मिस्टर छुरा यूज़ करता हूँ इस पर। ये देखें ये काट रहे हैं, इसको कवर निकालते हैं। अब हम इसमें से मोबाइल निकालेंगे और ये देखें ये हम सील तो हो रहा है, ये निकल चुकी है। और ऊपर देखें PTA वालों का इस पर वो भी लगा है, पोस्टर भी लगा है। और ये देखें नीचे सील तोड़ते हैं, इससे पता चलता है कि हमने पहले अनबॉक्सिंग की या नहीं है। सील की वजह से ये सील पक्की लगी होती है, इसको निकालने तो फिर बाद में नहीं लगती, इसलिए ये देखें। अब हम मोबाइल को बाहर निकालते हैं। निकला, ये देखें मोबाइल बाहर निकला। और सबसे पहले आपके सामने यहाँ पे वारंटी नज़र आएगी। ये देखें, आप वैसे तो हम 12 महीनों की वारंटी मिलती है, लेकिन ये 13 महीनों की दे रहे हैं। 12 महीने भी चलेगा, 13 महीने भी चलेगा, जैसे भी चलेगा मोबाइल ही चलेगा। अब हम मोबाइल को निकालते हैं। पहले मोबाइल को निकाल कर साइड पे रखते हैं और इसकी जो दूसरी एसेसरीज हैं उसे देखते हैं। ये बॉक्स बाहर निकालते हैं और ये सिर्फ और सिर्फ आपको 10,300 में दराज में आराम से होम डिलीवरी पर मिल जाएगा। और ये देखें इसका चार्जर है, ये 2 एम्पेयर का लग रहा है, ये जी 2 एम्पेयर का। इसको भी हम साइड पे रखते हैं, पहले हम दूसरी चीज़ों को देखते हैं। और ये देखें ये केबल है, आप इसे कंप्यूटर, लैपटॉप का किसी से भी कनेक्ट करें और चार्जर के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये भी आम ही, इसमें कोई ख़ास टेक्नो वालों ने अपने लिए बनाई नहीं है, सब आम। ये देखें इसमें भी वही पिन है जो आम चार्जर्स में होते हैं, आप कोई भी चार्जर्स पे लगा सकते हैं। और ये हैंड फ्रीज है, हैंड फ्रीज बूफर वाली मुझे तो अच्छी लगती हैं, लेकिन अभी हमने देखा नहीं कैसी होंगी। और ये देखें ये सिम इजेक्टर टूल है, अच्छा तो लगता है लेकिन इसे साइड पर रखते हैं। और ये इनकी कॉपी है, इसे पढ़ता तो कोई नहीं लेकिन ये साथ हर बार दे देते हैं, इसे साइड पर रखते हैं। और ये देखें सामने इसके ये टेक्नो वालों की फिर चार्जर वो है। और ये इसका पीछे वाला पाउच है, इसे भी साइड पे रखते हैं, इन सबको अंदर रखते हैं और मोबाइल को हम देखते हैं। ये देखें ये सब मोबाइल है, ये मोबाइल है। और ये साथ ये ज़बरदस्त है, इससे अच्छा मुझे तो इसका तजर्बा बहुत अच्छा लगा है खरीदने वगैरह का। दराज से मैंने बाय कराया और ये साथ इसके उन्होंने फ्री दिया पाउच पिछला। ये देखें इस पर 8 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा, फिंगरप्रिंट है, 4G LTE है, 3.45 मीटर के स्लिक मेटल बिल्ड है और 16 GB रोम है, 2 GB रैम है, जो कि प्राइस के मुताबिक बहुत अच्छी और 2.5D कर्व्ड कवर है इसका। और ये साथ 2 एम्पेयर का चार्जर है, साथ इसका बैक पाउच है जो मुझे तो अभी तक अच्छा लग रहा है, लेकिन हम इसे जब देखेंगे तभी पता चलेगा कैसा। और ये सिम इजेक्टर टूल, चार्जर और ये। चलें ये थी आज की वीडियो, अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में। और इंशाल्लाह अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है या फिर कोई गड़बड़ वगैरह लगी है तो प्लीज़ पीछे नीचे कमेंट दें। और ये जो मेरी सामने आपके नज़र वीडियो आ रही है इसको ज़रूर देखें, इंशाल्लाह ये आपके काम आएगी। चलें मिलते हैं अगली वीडियो में। खुदा हाफिज़।